आज दिन का शुरुआत होता है चाय से। चाय पीते ही पता चलता है काम का ऑर्डर आया है, तो उसको पूरा करने के लिए मैं अपना गाड़ी लेता हूँ और चल जाता हूँ रोड की तरफ। रोड के पास ही एक खेत होता है जिसमें पानी भरा हुआ है और इसको बढ़िया से कचाड़ना है। वहाँ से आने के बाद अनाज लाने कोटा की ओर चला जाता हूँ और वहाँ से चावल लेता हूँ। और घर के पास आने के बाद पता चलता है वेदर आज बहुत ही अच्छा हो रहा है और देखते ही देखते कब शाम हो जाता है पता ही नहीं चलता। आज मौसम बहुत अच्छा हो रहा था तो सोचा चलो मार्केट घूम कर आते हैं। ये देखो अपना गाड़ी लिया और चल दिया मार्केट की ओर। अब मिलते हैं मार्केट में। मार्केट आओ और समोसे ना खाओ ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। और मार्केट से रात के खाना मुंगरा ला